आदाब दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं लेके आई हूँ एक नई होम रेमेडी। ये देखिए, ये है क्लव्स या फिर इसे हम लोग लौंग भी कहते हैं। इतने सारा ज़रूरत नहीं है, एक काफ़ी है। किस लिए? अगर आप खांसी से परेशान हैं, बार बार आपको खांसी आ रही है, तो उसके लिए आप इसे ले लें और दांत के नीचे इसे दबा लें। फ़ौरन आपको खांसी से रिलीफ मिलेगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसके अंदर एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ मौजूद है, जो कि हमारे फेफड़ों में जहाँ भी इन्फ्लेमेशन है, उसे रेस्पिरेटरी सिस्टम में जहाँ इन्फ्लेमेशन है उसे ठीक करता है और खांसी से तुरंत राहत देता है। तो आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई करें। मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक आप अपना और अपने अपनों का बहुत ख्याल रखिए और इस रेमेडी को ज़्यादा शेयर करिए। बाय बाय।